बिहार की सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत करने की दिशा में बड़ी पहल की गई है। पटना हाई कोर्ट परिसर में एटीएस बिहार ने हाई लेवल मॉक ड्रिल का सफल आयोजन किया है। बता दें कि लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन के जरिए आतंकवाद जैसी आपात स्थिति में सुरक्षा बलों की तत्परता और समन्वय का प्रदर्शन किया गया। इस दौरान मुख्य न्यायाधीश समेत कई न्यायमूर्ति और वरीय अधिवक्ता मौजूद थे। मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि ऐसी मॉक ड्रिल से आम लोगों में सुरक्षा और विश्वास की भावना मजबूत होती है।